तुम्हें तुम्हारी माँ की कसम है, दम है तो ये चैलेंज पूरा करके दिखाओ। यह है 21 दिन का होम जिम चैलेंज। हर दिन करना है सिर्फ एक सेट, 40 पुशअप्स, 40 स्क्वाट्स और 50 क्रंच। पहला हफ्ता शरीर दर्द करेगा, लेकिन यही असली शुरुआत है। दूसरा हफ्ता स्टैमिना बढ़ेगा और एक्सरसाइज पहले से आसान लगने लगेगी। तीसरा हफ्ता शरीर में फर्क दिखने लगेगा, पोस्चर और कॉन्फिडेंस दोनों बदल जाएंगे। 21 दिन सिर्फ एक सेट रोज। अगर दम है तो आज से शुरू करो और कमेंट में लिखो चैलेंज एक्सेप्टेड।